हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू फ्रेंड्स। हम बताएंगे आपको न्यू सीक्रेट सेकंड फ्रेंड्स। आप हमारी वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। हम बताएंगे कैसे फ्रेंड्स। पहले तो आप सेटिंग ओपन कर लेते हैं अपना फ्रेंड्स। यहाँ फ्रेंड्स यहाँ पर साउंड सिस्टम में इस पर क्लिक करते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे आपको एडिशनल सेटिंग पे क्लिक करना है फ्रेंड्स। यहाँ पे देखिए कैप साउंड है, इसको ओपन कर लेते हैं फ्रेंड्स, तो हमारा आवाज़ आना स्टार्ट हो जाएगा फ्रेंड्स। यहाँ फ्रेंड्स एक और सेटिंग है, डील पैड टोन्स, इस पर हम क्लिक कर लेते हैं फ्रेंड्स। इससे भी होता है, किसी का सेटिंग इससे भी ख़राब हो सकता है फ्रेंड्स। ऐसे कर लेने से आपके मोबाइल का सेटिंग आवाज़ आना फास्ट शुरू हो जाएगा फ्रेंड्स। आपके मोबाइल कैसा भी खराब हो फ्रेंड्स, आवाज़ आना शुरू हो जाएगा फ्रेंड्स। और यहाँ से आप अपना रिंगटोन भी सेट कर सकते हैं फ्रेंड्स। हमारी वीडियो को लाइक कमेंट सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स। थैंक यू सो मच।